हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले साउथ ईस्टर्न रेलवे आरसीसी अप्रेंटिस 2020 के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी जानकारी देने वाले हैं कि इसका मेरिट लिस्ट कब आएगा, क्या कट ऑफ जाने वाले हैं और क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको डीवी के वक्त ले जाना पड़ सकता है। तो इस वजह से वो डॉक्यूमेंट आप पहले से बनवा के अपना रख लें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके मेरिट लिस्ट की तो इसका मेरिट लिस्ट जो है वो यहाँ आपको 13/2/2020 को देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो कि 4/1/2020 को स्टार्ट हुआ था, इसका लास्ट डेट 3/2/2020 है। सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ 3/2/2020 को इसका मेरिट लिस्ट दिखा रहा है आने के लिए, और यहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 28/2/2020 है। दोस्तों अगर बात करें इसके अंदर क्या कट ऑफ जान सकती है सब कैटेगरीज़ के लिए, तो यहाँ टोटल 1785 पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई थी, और यहाँ हर एक अलग अलग जोन्स के लिए, हर एक डिवीज़न के लिए अलग अलग कट ऑफ जा सकती है। तो यहाँ जो बात करें मेजर ट्रेड की, तो यहाँ इलेक्ट्रीशियन के लिए 80+ कट ऑफ जा सकती है, और फिटर के लिए भी 80+ कट ऑफ जा सकती है। और अदर ट्रेड की बात करें तो वहाँ 70 से 80 के बीच में कट ऑफ रह सकती है। दोस्तों अगर बात करें क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको डीवी के वक्त ले जाना पड़ सकता है, तो वो डॉक्यूमेंट आप देख लीजिए। तो दोस्तों ये है कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो कि आपको डीवी के वक्त ले जाना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये है डॉक्यूमेंट्स: जाति प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। दोस्तों ये तीनों डॉक्यूमेंट आपके पास नए होने चाहिए, ज़्यादा पुराने नहीं होने चाहिए। यहाँ आपके पास एक आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड, कुछ भी। यहाँ आपके पास कॉल लेटर होना चाहिए, फ़ोटो होना चाहिए, मार्कशीट होना चाहिए। दोस्तों प्रिंट आउट अपना लेके जाएं साथ में एप्लीकेशन फॉर्म का, और जो अदर सर्टिफिकेट्स हैं वो भी ज़रूर लेके जाएं ताकि डीवी के वक्त आपको कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।